हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। माई सेल्फ डॉक्टर शोमोदय। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे हिक्कप के बारे में। दोस्तों, हिक्कप कोई डिजीज नहीं है, ये एक सिम्टम है। हमारे शरीर के अंदर का जो डायफ्राम होता है उसमें किसी भी कारण से अगर स्पैज़म हो, किसी भी कारण से हो, तो ही हिक्कप होता है। दोस्तों, आज मैं उन सारे दवाओं के बारे में आप लोगों को बताऊंगा जो मैं क्लिनिक में हिक्कप के लिए प्रिस्क्राइब करता हूँ। तो दोस्तों, आप लोग पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, तो दवाई के बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगा। हिक्कप को हिंदी में हिचकी बोलते हैं और हिचकी के आज सारे कॉमन दवा के बारे में हम लोग जानेंगे। दोस्तों, पहला दवा है जिनसेंग मदर टिंचर। ये ऑलमोस्ट सभी तरह के हिक्कप में यूज़ होता है और ये बहुत ही अच्छा असर करता है। जब कोई पेशेंट हिक्कप का आता है, हिक्कप का कोई भी कारण हो, पहला दवा मैं जो देता हूँ पेशेंट लोगों को वो है जिनसेंग मदर टिंचर। अगर जिनसेंग मदर टिंचर से हिक्कप ठीक ना हो तो मैं नक्स भूमिका 3 प्रिस्क्राइब करता हूँ। इस दवा के साथ एक सिम्टम रहना चाहिए, जो सिम्टम है खाने के ठीक पहले हिक्कप आता है। अगर ये सिम्टम रहे तो नक्स भूमिका 3 बहुत ही अच्छा काम करता है। और अगर पेशेंट बोले कि खाने के पहले नहीं, खाने के बाद हिक्कप आ रहा है और बहुत ज़्यादा हिक्कप होता है, तो मैं साइक्लामेन 3 यूज़ करता हूँ। 3 पावर का साइक्लामेन यूज़ करता हूँ। अगर हिक्कप बहुत ज़्यादा हो और इतना ज़्यादा हो कि सांस का प्रॉब्लम चालू हो जाए, सांस लेने में डिफ़िकल्टी हो, तो मैं आर्सेनिकम एल्बम 30 प्रिस्क्राइब करता हूँ। दोस्तों, अगर हिक्कप के साथ वॉमिटिंग टेंडेंसी भी हो और वॉमिट करने के बाद भी हिक्कप ठीक ना हो बल्कि और बढ़ जाए, तो मैं इपिकप 30 प्रिस्क्राइब करता हूँ और बहुत ही अच्छा काम मिलता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। कुछ रिच और स्पाइसी खाने के बाद अगर हिक्कप हो या फिर स्मोकिंग के बाद हिक्कप हो, तो मैं इग्नेशिया 30 प्रिस्क्राइब करता हूँ। अगर हिक्कप बहुत ज़ोर ज़ोर से हो और बहुत साउंड करके हो, तो मैं सिकुटा विरोसा 6 प्रिस्क्राइब करता हूँ। अगर हिक्कप के साथ गले में जलन हो, बहुत ही गैस हो और डकार आने लग जाए और थोड़ा डकार आने के बाद हिक्कप कम हो जाए, तो मैं इस केस में कार्बोवेज प्रिस्क्राइब करता हूँ और बहुत ही अच्छा काम करता है, अप्रॉक्स 95% सक्सेस रेट के साथ। अगर पानी पीने के बाद हिक्कप कम हो जाता है तो इस केस में मैं कॉक्यूलस 6 प्रिस्क्राइब करता हूँ। और अगर पानी पीने के बाद हिक्कप कम ना हो बल्कि और भी ज़्यादा बढ़ जाए, तो मैं मर्क कॉर 6 प्रिस्क्राइब करता हूँ। अगर दोस्तों कोई पेशेंट अचानक डर जाने के कारण या फिर सडन कोई एंग्जाइटी के कारण अगर हिक्कप चालू हो, तो एकोनाइट 6 बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, ये सारे कॉमन दवा मैं क्लिनिक में प्रिस्क्राइब करता हूँ और बहुत ही अच्छा असर मिलता है। ये सारे शॉर्ट एक्टिंग दवा है, बहुत ही क्विक रिजल्ट मिलता है। लेकिन अगर बहुत दिनों से हिक्कप हो तो आपको डॉक्टर का सलाह ज़रूर लेना चाहिए। तो मैंने जो जो दवा यहाँ पे बोला है, अप्रॉक्स 70% केसेस इसमें ठीक हो जाता है, बाकी 30% केसेस के लिए डॉक्टर की सलाह ज़रूरी है। अगर आपको रेयर टाइप का हिक्कप हुआ हो तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि हिक्कप एक सिम्टम है। ये एक सिम्टम है जो कोई भी दूसरे बीमारी का एक इंडिकेशन हो सकता है, तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिएगा। दोस्तों, ये एक होम्योपैथी दवा है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। दोस्तों, इस दवा को आप डॉक्टर्स के गाइडेंस में ही लीजिएगा और आपके डॉक्टर जो भी डोज प्रिस्क्राइब करे उसको ही कंटिन्यू कीजिएगा।